आज की दिन की शुरुआत हुई सुबह 5:30 बजे। मैं उठा, रेडी हुआ और अपनी साइकिल को लेकर निकल पड़ा। थोड़ी साइकिलिंग की और इस पीसफुल मॉर्निंग के कुछ सिनेमैटिक मोमेंट्स भी कैप्चर किए। उसके बाद घर वापस आया और ग्रीन टी इंजॉय की। आज हमारे छत पर बजरंगबली का दर्शन भी हुआ। फिर ब्रेकफास्ट में सोया चंक्स और रोटी खाया। ब्रेकफास्ट के बाद मैं रेडी हो गया और अपनी बाइक की सर्विस करवाने के लिए दोपहर में घर वापस आने के बाद थोड़ी सी पढ़ाई की। शाम को मैंने आदर्श बाल विद्यालय मूवी डाउनलोड की और फिर आराम से बैठकर मूवी देखी। और इसी के साथ आज का